हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज मैं बनाऊंगी फ्रेंच फ्राइज। ये फ्रेंड मैंने 4 आलू लिए हैं और लेके मैंने कट कर लिए, धो भी लिए हैं। पानी मैंने यहाँ पे उबलने रख दिया है। अभी मैंने इसमें डालूंगी। आप फ्रेंड कोई से भी आलू ले सकते हो, शुगर फ्री वाले भी ले सकते हो और ये भी ले सकते हो नॉर्मल, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अच्छे से फ्रेंच फ्राई बन जाते हैं। मैंने अच्छे से धो लिए हैं। अब ये पानी हमारा आप देख सकते हो उबल रहा है अच्छे से। मैं आपको दिखाती हूँ बस। ये देखिए फ्रेंड, पानी हो गया गर्म। अब मैं ये आलू इसमें डाल दे रही हूँ। आलू ज़्यादा नहीं उबालेंगे और देख सकते हैं आप, ना पतले हैं ना मोटे हैं। बस इसे हम 2 उबाल ले लेंगे और इसमें थोड़ा सा हम डाल देते हैं नमक डालेंगे फ्रेंड, तो अंदर तक ये पक जाएगा उबलने में। ये देखिए मेरे फ्रेंच फ्राई थोड़े ही हैं तो मैं अच्छा कपड़ा ले लिया है, रुमाल, और इससे मैं जो भी पानी है ना हमारा वो उसमें से आलू में से निकाल ले रही हूँ। अब मैंने अच्छे से पोंछ दिए हैं। ये देख सकते हो आप, सूख गए हैं। आप कोई सूती कपड़ा भी लेके उस कपड़े भी पे फैला सकते हो जो कि पानी सारा निकल जाए। अब मैं यहाँ पे 1 चम्मच कॉर्नफ्लेयर ले लेती हूँ फ्रेंड। 1 चम्मच मैंने कॉर्नफ्लेयर ले लिया है। अगर आपके पास है तो आप डालो, अगर नहीं है अरारोट भी डाल सकते हो। अगर वो भी नहीं है तो आप थोड़ी सी मैदा भी डाल सकते हो। अब इसे अच्छे से ऐसे कोट कर लेंगे, इसे मिला लेंगे बढ़िया से, क्योंकि बच्चों को बहुत पसंद है फ्रेंड। तो फटाफट ये बन के रेडी हो जाते हैं और हम बच्चों को दे भी सकते हैं। आप चाहो तो इसमें मिर्ची भी डाल सकते हो, पर मिर्ची बच्चे नहीं खाएंगे। ऊपर से खाएंगे तो ऊपर से काली मिर्ची डाल देंगे थोड़ी सी। अभी अच्छे से कोट हो गए हैं। बस ऐसे ही रखना है इनको। तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई रख दी, इसमें मैं डाल देती हूँ तेल। तेल भी मैंने डाल दिए। अभी अच्छे से गर्म हो जाएगा, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। आप देखते तेल मेरा हो गया गर्म, और थोड़ा सा नमक मैं और डाल दे रही हूँ, कम लगे कहीं। इसमें पानी में तो नमक निकल गया है और इसमें मैं थोड़ी सी